मॉर्निंग रिपोर्ट में आपनु स्वागत छे। हूँ छू प्रतिपाल सिंह। सौप्रथम बात करिए वडोदरानी, तो वडोदरा जीआईडीसी में जय एग्रो इंडस्ट्री में सवारे आग लागी हती। एग्रो इंडस्ट्री में आवेला तमाम चार शेड में आग लागी हती। आ घटना की जाण थता ज फायर विभाग ना अधिकारी घटना स्थले दौड़ी आया था। अपोलो गेल इंडिया गुजरात स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट ऑथोरिटी फायर फाइटरों आग ने काबू में लेवाना प्रयास हाथ धरिया छे। तो विशेष वधु माहिती मारे संवाददाता मानु चावड़ा जोड़ाई चुक्या छे। मानु जणावशो के एग्रो इंडस्ट्री में जी रीते आग लागी छे, कई रीते आग लागी छे, अत्यारे हाल में केटला फायर फाइटर घटना स्थले उपस्थित छे? प्रतिपाल, वडोदराना वाहोड़ियानी जे जीआईडीसी छे एमां आवेली जय एग्रो इंडस्ट्रीज कंपनी छे एमां आग लागी छे। वहेली सवारे आग लागता ज जे कंपनी ना चार शेड छे तमाम शेड आग नी झपेट में आवी गया छे। खास करीने अत्यारे वडोदरा कोर्पोरेशन फायर ब्रिगेड, गेल इंडिया, एपोलो वगैरह जे कंपनीओ छे एना फायर फाइटर अत्यारे आग पर काबू मेळवा प्रयत्न करी रह्या छे। जो के आग एटली विकराळ छे के त्रण चार कलाक थवा छतां हजु आग उपर काबू मेळवी शकायो नथी। संपूर्ण कंपनी छे भरीने खाक थई गई छे। करोड़ों रूपियानुं नुकसान थयुं होवानी अत्यारे प्राथमिक अहेવાલ છે। આગનું કારણ જાણવા મળ્યું નથી, પરંતુ 10 જેટલા ફાયર ફાઈટરો અત્યારે પ્રયાસ કરી રહ્યા છે આગ ઉપર કાબુ મેળવવા। પાણી ઉપરાંત ફોમનો ઉપયોગ કરીને પણ આગ ઉપર કાબુ મેળવવાનો પ્રયત્ન કરવામાં આવી રહ્યો છે। આગે વિકરાળ સ્વરૂપ ધારણ કરી છે, એના કારણે આગ ઓલવવામાં પણ અત્યારે મુશ્કેલી થઈ રહી છે। સંપૂર્ણ કંપનીની અંદર આગ ફેલાઈ ગઈ છે। ખાનગી કંપનીઓના ફાયર ફાઈટરની પણ મદદ લેવામાં આવી રહી છે અને આગ ઉપર કાબુ મેળવાય એના માટે અત્યારે સતત પ્રયત્ન કરવામાં આવી રહ્યા છે। પ્રતિભાસ जी, आभार मानू माहिती बदल। तो बीजी तरफ गुजरात में वरसाद ने लेने हवामान विभागे आगाही करी छे। आवती काले दक्षिण गुजरात और सौराष्ट्र में वरसाद वरसी सके छे। बंगाल की खाड़ी में लो प्रेशर सिस्टम सर्जाता हवामान विभागे वरसाद की आगाही करी छे। आगामी 23 जून बाद राज्य में सार्वत्रिक वरसाद की पण शक्यता छे। बंगाल की खाड़ी में लो प्रेशर सिस्टम सर्जायू छे। हवामान विभाग की आगाही छे 23 जून बाद राज्य में सार्वत्रिक वरसाद की पण शक्यता छे। गुजरात में वरसाद ने लईने पण हवामान विभागे आगाही करी छे। बंगाळની ખાડીમાં લો પ્રેશર સિસ્ટમ સર્જાવાના કારણે રાજ્યમાં સાર્વત્રિક વરસાદની આગાહી હવામાન વિભાગ તરફથી આપવામાં આવી છે। સ્કાયમેપ દ્વારા પણ એને સમજવાનો પ્રયાસ કરીશું કે જે રીતે બંગાળની ખાડીમાં જે લો પ્રેશર સિસ્ટમ જે અત્યારે સક્રિય જે જોવા મળી રહી છે, જેના કારણે આગામી 23 જૂનથી લો પ્રેશર સિસ્ટમ જે છે તે ધીમે ધીમે જે ગુજરાત તરફ આગળ વધી રહી છે અને ત્યારબાદ ગુજરાતથી જે આગળ જે ગતિએ વધશે તેને લઈને આવતીકાલથી પણ સામાન્ય વરસાદની રાજ્યમાં આગાહી આપવામાં આવી છે। તો બીજી તરફ જોવા જઈએ તો જે રીતે વરસાદી સિસ્ટમ બનીને જે લો પ્રેશર આગળ વધી રહ્યું છે તેને લઈને દક્ષિણ ગુજરાત, મધ્ય ગુજરાત અને સૌરાષ્ટ્રના કેટલાક ભાગો હશે ત્યાં સૌથી વધારે અસર જોવા મળશે। જ્યારે કહી શકાય કે 23 જૂન બાદ જે સાર્વત્રિક વરસાદની રાજ્યમાં જે આગાહી આપવામાં આવી છે અને સૌથી વધારે મહેસાણા, પાલનપુર, ડુંગરપુર સહિતના જે અમદાવાદમાં પણ અમદાવાદ, વડોદરા સહિતના જે મધ્ય ગુજરાતથી લઈને સૌરાષ્ટ્રના કેટલાક તમામ જે ભાગો હશે, ઉત્તર ગુજરાતના કેટલાક ભાગો હશે ત્યાં પણ જે વરસાદની આગાહી જે કહી શકાય કે 23 જૂન બાદ સૌથી વધારે સાર્વત્રિક વરસાદ રાજ્યમાં રહેશે, પરંતુ દક્ષિણ ગુજરાત અને સૌરાષ્ટ્રના કેટલાક ભાગો હશે ત્યાં સૌથી વધારે અસર જોવા મળી શકે છે। વરસાદને લઈને સાર્વત્રિક વરસાદ હવે રાજ્યમાં આગામી 5 દિવસ યથાવત રહે તેવું હવામાને પણ જણાવ્યું છે। કેમેરામેન સંજય પાટડિયા સાથે દિવ્યા ચૌહાણ, વીટીવી ન્યૂઝ, અમદાવાદ। વાત કરીએ દિલ્હીની, તો દિલ્હીમાં વહેલી સવારથી જ વરસાદની શરૂઆત થઈ ગઈ છે। વરસાદના કારણે ઠેર ઠેર પાણી ભરાઈ ગયા છે, ત્યારે વરસાદ પડતા લોકોને ગરમીમાંથી પણ રાહત મળી છે। દિલ્હીના રાજપથ, મંડી હાઉસ વિસ્તારમાં વરસાદ પડ્યો છે। તો વરસાદના કારણે ઠેર ઠેર પાણી ભરાયા છે દિલ્હીમાં। આપ જોઈ શકો છો કે વરસાદ પડી રહ્યો છે સવારથી તે, અને રોડ રસ્તા ઉપર પાણી પાણી છે। રાજપથ, મંડી હાઉસ જે છે એરિયા ત્યાં વરસાદ પડ્યા છે અને સામાન્ય લોકોને પણ ક્યાંક હાલાકીનો સામનો કરવો પડી રહ્યો છે। આપ જોઈ શકો છો આ રાજધાની દિલ્હી છે, રાજધાની દિલ્હીમાં રસ્તા ઉપર પાણી ફરી વળ્યા છે। માત્ર એક વરસાદી ઝાપટામાં જો રાજધાની દિલ્હીમાં આ સ્થિતિ થતી હોય તો દેશ માટે ખૂબ શરમજનક બાબત પણ કહી શકાય। તો 26/11 આતંકી હુમલાના આરોપીની અમેરિકામાં ધરપકડ। લોસ એન્જલસમાંથી આતંકી તહવુર રાણાની ધરપકડ કરવામાં આવી છે। બે દિવસ પહેલા તહવુર રાણાને
जामीन मळ्या हता। तहव्वुर राणा भारत में प्रत्यार्पण केस पण करी रह्यो छे, तेनो पण सामनो दे करी रह्यो छे। प्रत्यार्पण केस लईने यूएस अधिकारी द्वारा फरी कराई छे धरपकड़। 26/11 आतंकी हुमला में तहव्वुर राणा छे वोन्टेड। तो विशेष वधु माहिती मने संवाददाता जयेश जोड़ाई चुके छे। जयेश जणावु छु के 26/11 आतंकी हुमला नो जे आरोपी छे तहव्वुर राणा, तेनी धरपकड़ कराई छे अमेरिका में। शुं वधु विगत मळी रही छे? प्रतिपाल, तहव्वुर राणा छे के जे 26/11 मुंबई में आतंकी हुमलो करवामां आव्यो हतो, तेनो छे मास्टर माइंड छे ने तेने छे अत्यारे अमेरिका में छे, ते हाल सजा छे ते कापी रह्यो हतो, त्यारे छे 14 वर्षनी जेल छे तेमने करवामां आवी हती, परंतु छे 2021 पहेला छे तेनी डिसेम्बर 2021 में छे तेनी सजा पूर्ण थती हती, ते पहेला छे तेने अमेरिका प्रशासन द्वारा छोड़ी देवामां आव्यो हतो, त्यारे आजे फरी बे दिवस पहेला छे तेने छोड़वामां आव्यो हतो, अने हवे फरीथी छे ते लॉस एंजलस में छे, ते अमेरिकन तंत्र अमेरिकन अधिकारीओ द्वारा छे ते तहव्वुर राणानी छे फरीथी छे धरपकड़ करवामां आवी छे। जे फरीथी धरपकड़ करवामां आवी छे तेनो एकमात्र कारण एक सामे आवी रह्यु छे के भारत द्वारा जे प्रत्यार्पण ने लईने छे ते कार्यवाही करवामां आवी रही छे। अत्यारे छे भारतीय सरकार छे ते ट्रम्प सरकार साथे छे आ वखते वातचीत करी रही छे, अने तमाम जे दस्तावेजी पुरावा एकत्रित करवाना होय छे तेनी कामगीरी छे अत्यारे चाली रही छे, जेने લઈને જે મોટી સફળતા કહી શકાય કે તહવુર રાણા છે તેને ફરીથી જે ધરપકડ કરવામાં આવી છે અને ફરીથી જેલના સળિયા પાછળથી ધકેલવામાં આવ્યો છે, ત્યારે હવે જે શક્યતા વધુ પ્રબળ બની છે કે તહવુર રાણા કે જે 26/11 હુમલાનો માર્ગ છે તે જલ્દીથી છે ભારત પરત લાવી શકાશે। જી આભાર જયેશ માહિતી બદલ। तो आ तरफ हैदराबाद में वायुसेना जवानों की पासिंग आउट परेड योजाई। पासिंग आउट परेड में वायुसेना चीफ पण हाजर रहा। वायुसेना 123 नवा अधिकारी मळशे। वायुसेना ने महीनाओं की ट्रेनिंग बाद देश की सेवा माटे तैनात थशे 123 अधिकारी। तो वायुसेना ने मळशे 123 नवा अधिकारी। आप जोई शको छो महीनाओं की ट्रेनिंग बाद देश की सेवा माटे तैनात करवामां आवशे अधिकारी। हैदराबाद में वायुसेना जवानों की पासिंग आउट परेड योजवामां आवी रही छे। वायुसेना चीफ पण तेमां हाजर छे, परंतु कोरोना कहेरना कारणे तेओनी जे फेमिलीज छे अधिकारीओने तेओने बोलाववामां नथी आव्या। सामाजिक अंतर जळवाई रहे तेमज कोरोना नियमोनुं पालन थाय ते अंतर्गत तेओने बोलाववामां नथी आव्या, परंतु लाइव दृश्यो तेओ दूरदर्शन उपर पण जोई शके छे, अने वायुसेना जे वेबसाइट छे तेनी उपरथी पण ते लाइव दृश्यो जोई शके छे, अने वीटीवी उपर पण आप जोई शको छो। अत्यारे हालमां लाइव दृश्यो बतावामां आवी रह्या छे वायुसेनाना जवानोनी पासिंग आउट परेड યોજાઈ રહી છે। કમાન પ્રાયર ટુ ટેકિંગ ઓવર એઝ ધ ચીફ ઓફ ધ એર સ્ટાફ હી હેલ્ડ ધ અપોઇન્ટમેન્ટ ઓફ વાઇસ ચીફ ઓફ ધ એર સ્ટાફ ઇન રિકગ્નિશન ઓફ હિસ મેરિટોરિયસ સર્વિસ ધ એર ચીફ માર્શલ હેઝ બીન અવોર્ડેડ ધ વાયુ સેના મેડલ ઇન 2002 અતિ વિશિષ્ટ સેવા મેડલ ઇન 2013 એન્ડ પરમ વિશિષ્ટ સેવા મેડલ ઇન 2018 હી વોઝ અપોઇન્ટેડ એઝ પ્રિન્સિપલ ઓનરરી એડીસી ટુ ધ પ્રેઝિડેન્ટ ઓફ ઇન્ડિયા on October 1st, 2019. The Air Chief Marshal is married to Mrs. Asha Bhadauria and the couple is blessed with 2 children. Shots,
तो आगळ बात करिए कोरोना ने कहर नहीं तो दिल्ली में कोरोना की स्थिति जई रही है काबू की बहार। दिल्ली में एक दिवस में कोरोना 3000 थी वधु केस नोंधाया छे। दिल्ली में कोरोना कुल दर्दियों की संख्या हवे 50000 ने पार पहुंची गई है। दिल्ली में कोरोना अत्यार सुधी में 53116 केस नोंधाया छे। अत्यार सुधी दिल्ली में 23569 दर्दियों स्वस्थ पण थया छे। शुक्रवार दिल्ली में कोरोना कारण 66 लोग मृत्यु पण पाम्या हता। विषय जुदु माहिती मने संवाददाता दिव्या चौहान जोड़ा चुक्या छे। दिव्या जणावशु के राजधानी दिल्ली की हालत खूब ज बदथी बदतर थी रही है, कोरोना केस सतत वधी रहा छे, शुं कहशो? जरूर थी प्रतिपाल, जी रीते कोरोना ने लईने हवे स्थिति जे सौथी वधारे खतरनाक दिल्ली नी जोवा मळी रही छे। एक ज दिवस में हवे 3000 जेटला केसो जे नोंधाया छे ते खूब चिंतानो विषय बनी गयो छे। कोरोना ना संक्रमण ना केसो घटवाने नाम लेता नथी, ज्यां एक पछी एक दरेक शहर तेनी दरेक देश तेनी झपेट में छे, त्यारे दिल्ली पण शहर जे एक पछी एक जे सतत केसो में कोरोना में जे वधारो जोवा मळी रह्यो छे। एक ज दिवस में 3000 जेटला केसो जे नोंधाई चुक्या छे, त्यारे दिल्ली नो आंकड़ो जोवा जोईए तो 50000 ने पार जे कोरोना ना केसो वधी रह्या छे, त्यारे खास करीने अत्यार सुधी में 53116 केसो जे नोंधायेला जोवा मळी रह्या छे। अत्यार सुधी नी वात करवामां आवे तो 23569 दिल्ली में स्वस्थ थयेला जोवा मळी रह्या छे। साजा थवानी संख्या जोवा मळी रही छे, त्यारे बीजी तरफ कोरोना ना संक्रमण ने केसो नो पण जे वधारो जोवा मळी रह्यो छे। अत्यार सुधी में शुक्रवार सुधी की जो बात करवामां आवे तो 66 लोग मृत्यु पण पामी चुक्या छे, त्यारे महत्वनी चिंतानो जे विषय बनी गयो छे। कोरोना की महामारी वच्चे जे एक पछी एक केसो घटवाना बदले सतत जे वधी रह्या छे, ते हवे सरकार ने सौथी वधारे मुश्केली पड़शे, कारण के अलग अलग जे पगलाओ तो लेवामां आवी रह्या छे, परंतु कोरोना नुं संक्रमण हवे केवी रीते अटके एक पण मोटो सवाल जोवा मळी रह्यो छे। जी आभार दिव्या माहिती बदल। तो बीजी तरफ देश में कोरोना कुल केस हवे 3,80,000 ने पार पहुंची गया है। देश में 24 कलाक में रेकॉर्ड ब्रेक केसो सामे आव्या छे। 24 कलाक में 13,826 केस सामे आव्या छे। 24 कलाक में 336 लोगों पोताना जीव पण गुमाव्या छे। तो स्वस्थ थयेल दर्दियों की संख्या पण 2,00,000 ने पार पहुंची गई है। रिकवरी रेट 53.89% पर पहुंचो, जो सारी बाबत कही शकाय। तो आ विषय वधु माहिती माटे संवाददाता शैलेश त्रिवेदी जोड़ाई चुका है। शैलेश, जणावशु के रेकॉर्ड ब्रेक केस अत्यारे हाल में सामे आवी रह्या छे, देश में कुल केस हवे 3,80,000 ने पार पहुंची गया छे, शुं कहशो? अनलॉक ज्यांथी शुरू थयुं छे त्यारथी देश में केस ने कोरोना ना संक्रमितनी संख्या वधी छे, झड़प वधी छे, साथे साथे दररोज सरेराश 12,000 थी वधु केसो आवता हता। गई काल नो ज आंकड़ो सौथी वधारे रेकॉर्ड ब्रेक 13,000 थी वधु केस आव्या छे। 350 થી ઉપર મોત થયા છે। જે રીતે સંક્રમણ વધી રહ્યું છે તે ચોક્કસ સૌથી વધુ ચિંતાનો વિષય છે। બીજી તરફ મહારાષ્ટ્ર, ગુજરાત, દિલ્હી, તામિલનાડુ આ ચાર રાજ્યો એવા છે કે જ્યાં સૌથી વધુ કોરોનાનું સંક્રમણ છે, તેને કાબૂમાં લેવા માટે જે માઇક્રો પ્લાનિંગની જરૂર હોય તેની કંઈક ને કંઈક ઉણપ દેખાઈ રહી છે, અને તેનું પરિણામ જ એ આવ્યું છે કે અનલોકમાં કેસોની સંખ્યા ખૂબ ઝડપથી વધી રહી છે, અને જે ડબલિંગ રેશિયો છે એ પણ ઝડપથી વધે તેવું લાગી રહ્યું છે। જો કે બીજી એક રાહત એ છે કે રિકવરી રેટ 50%ની ઉપર એટલે કે લગભગ 53%ની આસપાસ થયો છે, એ સૌથી મોટા રાહતના સમાચાર છે। જી જી આભાર શૈલેશ માહિતી બદલ। तो गुजरात में दिवसेरे दिवसे कोरोना व्याप वधी रह्यो छे। कोरोना राफड़ो फाटे होय तेम केस नोंधाई रह्या छे, त्यारे छेल्ला 24 कलाक में कोरोना 540 केसो नोंधाया छे, ज्यारे एक दिवस में 27 दर्दीओना अवसान पण थया छे, 340 जेटला दर्दीओ स्वस्थ पण थया हता। आम राज्य में कोरोना पॉजिटिव नो कुल आंकड़ो 26198 पर पहुंची गयो छे, तो मृत्यु आंक 1619 पर पहुंच्यो छे, ज्यारे अत्यार सुधी राज्य में कुल 18167 दर्दीओने कोरोना ने मात पण आपी छे। तो 24 कलाक में नोंधायेला केस की बात करिए तो अमदावाद में 312, सूरत में 93, वडोदरा में 45, महेसाणा में 12, गांधीनगर में, जामनगर, भरूच में 9, पाटण में 8, अरवली में 7, राजकोट में 4, कच्छ, जूनागढ़, नर्मदा में 4 केस, तो वलसाड़ में 3, भावनगर, साबरकांठा, खेड़ा, दाहोद और सुरेन्द्रनगर में 2 केस नोंधाया छे, तो बनासकांठा, महिसागर, आणंद, पंचमहाल, छोटाउदेपुर और नवसारी में 1 केस नोंधायो हतो।
राज्य में हाल कोरोना कुल एक्टिव केसों की संख्या 6412 है, जेमांथी 67 दर्दियों की हालत गंभीर है, जारे 6345 दर्दियों की हालत स्थिर है। छेल्ला 24 कलाक में अमदावाद में 21, सूरत में 4, महेसाणा और सुरेंद्रनगर में एक एक दर्द मृत्यु थयु। तो कोरोना वायरस से लईने नवो खुलासो पण सामे आव्यो छे। नाकनी कोशिकाओ ने आसानीथी बनावी ले छे पोतानो शिकार। गळा अने फेफसानी सरखामणीए थाय छे नाकनी कोशिकाओमां वधु संक्रमण। नॉर्थ कैरोलिना युनिवर्सिटीनुं संशोधन छे जे सामे आव्युं छे नाकनी कोशिकाओमां लांबो समय टकी शके छे कोरोना। संशोधनमां एवुं पण तारण आव्युं छे के मास्क पहेरनारे नाकने सारी रीते ढांकवुं जोईए। तो कोरोना की सारवार अने टेस्टिंग लईने करायेली अरजी मामले हाईकोर्टे पण अवलोकन कर्यु छे। हाईकोर्टे पोताना अवलोकन में खानगी लैब में कोरोना टेस्टना चार्ज मुद्दे सरकार सामे स्पष्टता मांगी छे। हाईकोर्टे सुनावणी दरमियान सरकार ने आदेश कर्यो छे कि टेस्टिंगना चार्ज घटाडवा सरकार जरूरी पगला ले। एम्बुलेंस चार्जिस रेग्युलेट करवामां आवे, साथे ज टकोर करता कह्युं छे कि सरकार जे वचन आपे ते पूरुं थवुं जोईए, नहीं के पूरुं न करो तेवुं न बने। साथ ही सवाल कर्यो छे कि कोरोना वॉरियर्स शा माटे वारंवार हड़ताल पर उतरे छे। कोरोना वॉरियर्स नक्की तारीखे पगार मळवो ज जोईए। तो बीजी तरफ सुनावणी दरमियान एडवोकेट जनरले सरकार तरफ थी तमाम बाबते कोर्ट में जवाब रजू कर्यो हतो अने रजूआत करी हती के जूनी वीएस होस्पिटल ने फरी शुरू करवामां नहीं आवे। सिविल होस्पिटल में डॉक्टर्स अने नर्स पर सीसीटीवी थी नजर राखवामां आवी रही छे। अमदावादना कोर्ट विस्तार में वधता केस मामले खुलासो करता कहूं हतुं कि कोर्ट विस्तार में हर्ड इम्युनिटी डेवलप थई रही छे, जेना कारणे कोरोना ना केस में घटाड़ो पण थई रह्यो छे। तो सुप्रीम कोर्टे राज्य सरकारो सामे वधु एक बार कड़क वलण अपनाव्यु छे। सुप्रीम कोर्टे आ मुद्दे कह्युं छे के कोरोनानी तपास माटे योग्य किंमत नक्की करवामां आवे। एटलुं ज नहीं, सुप्रीम कोर्टे पण होस्पिटलमां सीसीटीवी कैमरा लगाववानो निर्देश कर्यो छे। सुप्रीम कोर्टे दर्दीओनी सारवार अने कोरोना वायरसथी मृत्यु पामेला लोकोना मृतदेहनी जाते नोंध लीधी छे। सुप्रीम कोर्टे कह्युं छे के कोविड-19 दर्दीओनी योग्य संभाळ सुनिश्चित करवा माटे तमाम राज्यों होस्पिटलोनुं निरीक्षण करवा माटे निष्णातोनी समितिनी रचना करवी जोईए। निष्णातोनी टीमे होस्पिटलोनी मुलाकात लेवी जोईए, सुधारात्मक पगला लेवा जोईए। आ उपरांत सुप्रीम कोर्टे कह्युं छे के दर्दीनी सारवार अने मृतदेहोनी काळजी लेवामां थई रहेली खामीओने दूर पण करवी जोईए। रोकाईशु एक ब्रेक माटे, आप जोता रहो मॉर्निंग रिपोर्ट। वेलकम बेक। आगळ वात करिए द्वारकाना मंदिर में मोरारी बापू पर थयेला हुमला ने लईने राज्यभर में विरोध थई रह्यो छे, त्यारे हवे मोरारी बापूना समर्थन में आजे महुआ बंधनुं एलान जाहेर करायुं छे। पबूबा માણેક તલગાજરડા આવીને મોરારી બાપુની માફી માંગે તેવી માંગ કરાઈ છે। આ મામલે ચેમ્બર ઓફ કોમર્સ ભાજપ કોંગ્રેસના કાર્યકર્તાઓએ ચર્ચા કરી હતી, ત્યારે આજે હિન્દુ અને મુસ્લિમ સમાજના આગેવાનો પણ કલેક્ટરને આવેદનપત્ર આપશે। મહત્વનું છે કે મોરારી બાપુ દ્વારકામાં દ્વારકાધીશના મંદિરમાં ગયા હતા। આ દરમિયાન પૂર્વ ધારાસભ્ય પબૂબા માણેકે હુમલો કર્યો હતો। तो अमेरिका फरी व्यापार क्षेत्र भारत ने आपी शके छे मोटी राहत। अमेरिका फरी जीएसपी नो दरज्जो आपवा पर करी रह्यू छे विचार। प्रेफरेंशियल व्यापार ना दरज्जाथी उत्पादकों पर टैक्स में मळशे राहत। 48.38 हजार करोड़ों उत्पादकों पर टैक्स में मिली शके छे राहत। 2019 में ट्रम्पे प्रेफरेंशियल व्यापार नो दरज्जो खत्म कर्यो हतो। तो दिल्ली एनसीआर में ताजेतर में ज भूकंपना अनेक आंचकाओ अनुभवाया छे। वाड़िया हिमालय भूविज्ञान संस्थानु कहेवू छे कि आवा आंचका असामान्य नथी, जेथी मोटा भूकंपना आंचकानी शक्यताने नकारी शकाय नहीं। जो सावधानी राखवामां आवे तो भूकंपथी नुकसान ओछू थई शके छे। कोईपण भूकंपनी पहेलाथी कोईपण भविष्यवाणी करी शकाय नहीं, परंतु
क्षेत्रनी ऊर्जा ताण फोल्ट मैपिंग द्वारा विस्तारनी संवेदनशीलता समझी शकाय छे। दिल्ली एनसीआर बीजा सौथी वधु रिस्क झोन में आवे छे। दिल्ली एनसीआर में पाछला दिवसों में ओछी तीव्रता वाला 14 आंचका अनुभवाया छे। 29 समयना रोहतक में आवेला भूकंपनी तीव्रता 4.6 नी हती। जो कोई मोटो भूकंप आवे तो तेने पहला आवेला ओछी तीव्रताना आंचका साथे जोड़वामां आवे छे, परंतु नाना आंचकाना आधार पर न कही शकाय के मोटो भूकंपनो आंचको आवशे। दिल्ली एनसीआर में अनेक कमजोर झोन फोल्ट छे। दिल्ली एनसीआर हिमालय क्षेत्रनी नजीक छे, जेथी त्यां भूकंपनो खतरो छे। रोकाईशु एक ब्रेक माटे, आप जोता रहो मॉर्निंग रिपोर्ट। वेलकम बैक। आग बात करिए तो वडोदरा जीआईडीसी में जय एग्रो इंडस्ट्रीज में सवारे आग लागी हती। एग्रो इंडस्ट्री में आवेला तमाम चार शेड में आग लागी हती। आ घटना की जाण थता ज फायर विभाग अधिकारी घटनास्थले दौड़ी आया था। अपोलो गेल इंडिया गुजरात स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट ऑथोरिटी फायर फाइटरो आग ने काबू में लेवाना प्रयास हाथ धरिया है। विशेष वधु माहिती माटे संवाददाता मानु चावड़ा जोड़ा चुक्या छे। मानु जणावुं छुं के वडोदरा जीआईडीसी में एग्रो इंडस्ट्रीज में आग लागी छे, क्या कारणोसर आग लागी छे अने अत्यारे हाल में फायर फाइटर द्वारा कई रीते कार्यवाही बजावामां आवी रही छे? प्रतिपाल, वाघोड़िया में आवेला जय एग्रो इंडस्ट्रीज कंपनी है एनी अंदर वहली सवारे आग लागी छे। सवारथी ज फायर नी टीमो छे काम करी रही छे, परंतु एग्रो इंडस्ट्रीज मींस के एग्रो ने लगती जे प्रोडक्ट है यू अँ काम प्रोसेसिंग चाली रू और ए दरमियान आग लागी है। आग एटली भयंकर है कि धुमाड़ा जे निकली रहा है, आगना गोटा निकली रहा है, दूर दूर सुधी देखाई रहा है। आज कंपनी चार जे शेड है, तमाम शेड है आग की झपेट में आ चुक्या है। फायर ब्रिगेड सतत चार कलाक थी आग ओलवा कामगिरी कर रही है, परंतु एग्रो ने लगती प्रोडक्ट अंदर होवाना कारण एनु मटीरियल होवाना कारण आग सतत वधी रही है। आगनु प्रमाण घटवानु नाम नहीं लेती, परंतु अत्यारे पण आप जोई रह्या छो कि फायर टीमो है फोम नो उपयोग करी पानी साथे आग उपर काबू मेळवा माटे प्रयत्न करी रह्या छे। फायर ब्रिगेड ना अधिकारी आ उपरांत खानगी कंपनी जे छे एना पण फायर नी टीमो कामे लागी छे। आगनु विकराल स्वरूप आ दृश्य उपरथी ज आप जोई शको छो कि जे रीते जे पतरा तूटी गया छे, जे रीते आगनी झपेट में आखी कंपनी आवी गई छे, ए जोता ज लागी रह्यु छे कि आग केटली भयंकर हशे। अत्यारे फायरनी टीमो काम करी रही छे, अधिकारीओ पण देखरेख राखी रह्या छे अने कामगीरी करवामां आवी रही छे। खास करीने फायरनी टीमो अत्यारे खानगी फायर छे एनी पण मदद लेवामां आवी छे। खानगी कंपनीओना अंदरनी साइड हजी पण आग झबूकी रही छे, आग लागी रही छे। सतत जे तमाम बेरल पड़ेला छे अने अंदर कया प्रकारनुं मटीरियल छे आ तमाम दिशामां तपास करी अने फायरनी टीमो छे अत्यारे काम करी रही छे आग उपर काबू मेळवा माटे। जी रीते आग लागी वहली सवारथी अने त्यारबाद एक पछी एक चारे चार जे शेड छे कंपनीना ए तमाम आगनी झपेटमां आवी गया छे, एटले संपूर्ण कंपनी बढ़ीने आगमां खाक थई गई छे। तमाम मटीरियल छे आगमां भस्मीभूत थई गयुं छे। जे फायर ब्रिगेडनी सतत टीमो छे काम करी रही छे, परंतु हजु पण अंदर जे एग्रोने लगतुं मटीरियल होवाना कारणे आग सतत लागी रही छे, आग सतत चाली रही छे। फायर ब्रिगेडे आंशिक रीते अत्यारे जे रीते आखी कंपनी उपर आग लागेली हती एना उपर कंट्रोल मेळव्यो छे, परंतु अंदरनी साइड जे मटीरियल भरेलू छे ज्यांथी प्रोसेस चालती हती ए जग्याए सतत आग चाली रही छे अने फायरना जवानो छे ए अत्यारे आग उपर काबू मेळवा माटे प्रयत्न करी रह्या छे। आगनी चार कलाकथी अत्यारे आग ओलवा माटेनी आ कार्यवाही छे चाली रही छे। फायर ब्रिगेडनी टीमो सतत काम करी रही छे। हुं कैमरामेनने कहूं के पाछळनी साइड जे शेड चार शेड छे, चारे चार शेड अत्यारे आगनी झपेटमां आवी गया छे। आप आगना गोटा पण जोई रह्या छो, धुमाड़ाना गोटा जोई रह्या छो। मोटा प्रमाणमां नुकसान थयुं छे कंपनी ने। अत्यारे तो फायर जे कोर्पोरेशननुं छे अने खानगी कंपनीओ जे छे एना फायर फाइटर छे आग बुझावानी कामगीरीमां लाग्યા છે અને સતત પાણીનો મારો અત્યારે ચલાવવામાં આવી રહ્યો છે। પ્રતિપાલ જી, આભાર માનુ સમગ્ર માહિતી બદલ। વડોદરા જીઆઈડીસી માં આગ લાગી છે અને અત્યારે હાલમાં આગ કંટ્રોલમાં લેવા માટે પ્રયત્ન ચાલી રહ્યા છે। तो मॉर्निंग रिपोर्ट में हाल बस आटलू ज। हवे आगळ जुओ भविष्य दर्शन कार्यक्रम मारा सहयोगी तोरल साथे।